अस्सलाम वालेकुम जी। चलिए आज बनाते हैं बेसन और अंडे से एकदम से न्यू और चटपटी सी रेसिपी। अगर आप लोगों के पास भी घर में बेसन और अंडा पड़ा हुआ है तो यकीन मानिए ये रेसिपी बहुत ही मज़े की और बहुत ही चटपटी बनती है। तो जल्दी से शुरू कर लेते हैं। इधर मैं लूँगी 1.5 कप बेसन को मैंने अच्छे तरीके से छान लिया हुआ था। आप लोगों ने भी बेसन को अच्छे तरीके से छान लेना है, क्योंकि इसके अंदर जो है ना गुठलियाँ वगैरह छानने की वजह से ना ख़त्म हो जाती हैं। तो मैं इसमें डालूँगी 1 अदद अंडा। सिर्फ 1 अदद अंडा ही हमने डालना है। अब हम इसमें डालते हैं सब्ज़ मिर्चें तकरीबन 2 से 3 अदद सी, जिसको मैंने बारीक कट करके डाल दिया है। 1 टेबलस्पून इसमें जाएगी कुटी हुई मिर्च और 1 टीस्पून इसमें जाएगा नमक। नमक मिर्च जो है वो आप लोग चख लें, अगर आप लोग कम या ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो उसके मुताबिक आप लोग डालें। तो चाट मसाला इसमें डालूँगी हाफ़ टी स्पून। अगर आप लोग चाट मसाला नहीं डालना चाहते तो आमचूर का पाउडर डाल लें। पिसी हुई मिर्चें डालूँगी इसमें हाफ़ टी स्पून, ज़ीरा डालूँगी 1 टीस्पून। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाते। तो इधर ना मैंने 3 अदद मीडियम साइज़ के प्याज लिए हुए थे, उसको हमने बारीक कट कर लेना है। 4 टेबलस्पून मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर डाल दिए हैं। ये मेरे पास ब्रेड थी जिसको पानी में भिगो के मैंने निचोड़ दिया था, यानी कि भीगी हुई ब्रेड का पानी अच्छे तरीके से निचोड़ के वो इसमें ऐड कर देंगे। सब्ज़ धनिया और पुदीना इसमें ऐड कर देंगे। ये सामान जो है ना ये सारा किचन में मौजूद होता है, बाज़ार से आप लोगों ने कुछ भी नहीं लाना। अगर अंडा नहीं है तो वो बस वही बाज़ार से आएगा। बकाया जो तमाम चीज़ें हैं ना वो घर में मौजूद ही होती हैं किचन में। तो ये जो रेसिपी है ना बहुत ही चटपटी और बहुत ही मज़े की बनती है। आप यकीन करें खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और इतने मज़े के ये लगते हैं कबाब के। सब लोग आपसे मांग मांग के छीन छीन के खाएंगे। ये इतने क्रिस्पी और इतने मज़े के बनते हैं। तो इसके लिए आपने रेसिपी को फुल देखना है। रेसिपी को आप लोगों ने कहीं से भी स्किप नहीं करना, वरना आपकी जो रेसिपी है ये ख़राब हो जाएगी। अच्छा, इधर मैंने सिर्फ थोड़ा सा पानी डाला है, सिर्फ हल्का सा पानी डाला है। 1-2 घूंट हम इसमें पानी डालने के बाद इसको अपने हाथों की मदद से अच्छे तरीके से ये देखें मिक्स कर लेंगे। इसी तरीके से हमने इसको लूज़ नहीं बनाना, हमने इसको थिक ही रखना है। ये देखिए ताकि ना ये डो की शक्ल में आ जाए, बस इतना सा हमने रखना है। तो मैं इसमें डालने लगी हूँ तकरीबन 1.5 टेबलस्पून ऑयल का। ऑयल डाल के ना इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे। तो मैंने इसमें 1.5 टेबलस्पून ऑयल डाल दिया ताकि ये हाथों पे चिपके भी नहीं। अच्छा, जब हमने कबाब बनाने हैं ना तो हल्का सा अपने हाथों पे हमने पानी लगाना है। ऑयल नहीं लगाना, आप लोगों ने पानी लगाना है। थोड़ा सा अपने हाथों पे पानी लगाने के बाद इस तरीके से उठा के ना इस मिक्सचर को आप लोगों ने कबाब बना लेना है। ये देखिए। और इधर अगर आप लोगों को मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लग रही है तो फिर वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अच्छा, इधर मैंने ले लिया हुआ 1 अदद पैन, उसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा ऑयल या घी, जिसमें भी आप लोग फ्राई करते हैं आप लोगों ने वो ले लेना है। और ऑयल को अच्छे तरीके से गर्म कर लेना है। ज़्यादा गर्म नहीं करना, क्योंकि हमने इसको मीडियम आंच पर रख के फ्राई करना है। ठीक है। तो देखिए जब ये एक तरफ से पक जाएंगे तो अब हम इसकी जो साइड है ना ये चेंज कर देंगे। इसी तरीके से तमाम कबाब जो है ये मैं रेडी करूँगी। आप ये सुबह के नाश्ते में भी बना सकते हैं, इसके अलावा बच्चों को लंच बॉक्स में बना के दे सकते हैं। खाने में बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़े के होते हैं। आपने इसको एक दफ़ा ट्राई ज़रूर करना है और मुझे अपना फीडबैक लाजमी देना है और कमेंट में भी बताना है। जो लोग भी ये रेसिपी को बनाए हैं वो इसकी पिक्चर खींच के मुझे ज़रूर सेंड किया करें कि आप लोगों से जो ये रेसिपी है ये कैसी बनी है, परफेक्ट बनी है, इसी तरीके की बनी है। हमारे तो घर वालों को ये बहुत ही पसंद आए थे, बच्चों को भी पसंद आए थे, बड़ों को भी पसंद आए थे। बहुत ही क्रिस्पी ये बन के तैयार हो जाते हैं और बहुत ही आसान रेसिपी है ये जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। तो देखिए हम ना इसको दोनों तरफ से खूबसूरत सा गोल्डन सा कलर दे देंगे। तो माशाल्लाह से दोनों तरफ से अच्छे तरीके से पक चुका है। तो ना ही हमने इस पर ब्रेड क्रम्स लगाए हैं, ना ही कोई मैदे की कोटिंग की है, ना ही कोई अंडे की इस पर कोटिंग की है। इसी तरीके से अब हमने इसको फ्राई कर लेना है। तो तमाम जो है वो मैं इसी तरीके से फ्राई करके फिर आपको एक प्लेट में निकाल के इसकी फाइनल लुक भी चेक करवाती हूँ। तो देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं और ये टूटे बिल्कुल भी नहीं हैं। ये देखें। तो मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। देखिए कितने माशाल्लाह से बहुत ही मज़े के, बहुत ही क्रिस्पी लग रहे हैं। ये देखें। और बहुत ही सस्ते में ये रेसिपी बनके तैयार हो जाती है। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको आपने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और शेयर करना है। मैं मिलती हूँ एक और न्यू रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।